हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग. दिस इज माय गिराज हियर एंड नाउ आई एम गोइंग टू गेट डिस्कस अबाउट द थर्मोडायनेमिक्स. सो व्हाट इज थर्मोडायनेमिक? सो इट इज अ ब्रांच ऑफ फिजिक्स सो थर्मोडायनेमिक्स इज अ ब्रांच ऑफ फिजिक्स इट इज अ ब्रांच of physics in which we discuss about the thermal energy and transformation of other energies into thermal energies. Okay, so thermodynamic, it is a branch of physics in which we discuss about the thermal energy. Okay, yani ushmiya urja thermal energy ke subject mein discuss karte hain ya अदर भी एनर्जी हैं तो उनका ट्रांसफॉर्मेशन एंड थर्मल एनर्जी एंड ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ अदर एनर्जी इनटू द थर्मल एनर्जी, यानी अदर एनर्जीज भी हैं तो उनका थर्मल एनर्जी में कैसे ट्रांसफॉर्मेशन होता है इसके सब्जेक्ट में जो डिस्कस करते हैं दैट्स बिलोंग इन द थर्मोडायनेमिक्स. सो वी कैन से दैट इट इज अ ब्रांच ऑफ फिजिक्स इन विच वी विल डिस्कस अबाउट द थर्मल एनर्जी एंड ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ अदर एनर्जीज इनटू द thermal energy. Okay, so this is the thermodynamic, and thermodynamic state which represented is the pressure, volume and temperature. So we can say that thermodynamic function, it is the function of pressure, volume and temperature. So we can write this thermodynamic state is the function of P, V and T. Okay, so let me discuss here work done in thermodynamic system. Work done by thermodynamic system. So let me consider here this is any cylinder and we place a movable piston like this PQ, and inside this fill some gas and attach or place some weight on this piston like this. Whenever some weight removed from this, then piston displaced like this X and find the new position P dash Q dash. Okay, हमने पहले ये कोई सिलेंडर था, इसके इसमें गैस फिल्ड थी और इसके ऊपर कोई मूवेबल पिस्टन लगा हुआ था पी क्यू, और यहाँ ऊपर हमने कुछ वेट रख दिए. जैसे हम कुछ वेट रिमूव करेंगे तो ये पिस्टन मूवेबल है, इसलिए मूव करके न्यू पोजीशन पी डैश क्यू डैश पर आ जाएगा और एक्स डिस्प्लेस्ड हो जाएगा. यहाँ पर कुछ हमने वेट रिमूव कर दिया. सो लेट मी कंसीडर दिस इज अ सिलेंडर इन विच फिल्ड अ गैस एंड अटैच अ मूवेबल पिस्टन पी क्यू वेयर अटैच सम वेट on it, on this piston. Whenever some weight removed from this piston, that's then this piston displaced X and find a new position P dash Q dash. So in this displacement, the work will done, and this is the pressure P, that is F by A. Let me consider the area of this piston is A. So W equals to force into displacement, and here P equals to F by A, so F equals to P
into A. So P A into X. So W equals to P into delta V. So this is volume. So in we can also write this in mathematical form, dW equals to P into dV, and this volume changes from V initial to V final. Okay, so this is the work done. Okay, and according to this we will solve work done in any cyclic process. Okay, so first of all, this is the some specific conditions. Like this is the PV curve. Okay, in the PV graph, let this is any state A to B. So here, look, this volume is remains constant. Volume क्या है? Constant है. देखिएगा A पर यहाँ pressure अलग है और B point पर जाने में pressure अलग है. Pressure change हो रहा है, but volume यहाँ पर अगर ये V not है A पर, तो B पर जाने के बाद भी अगर मीट करते हैं तो V not ही आएगा. It means delta V क्या हो जाएगा? VB minus VA, V minus V zero. तो ध्यान रखिएगा, जहाँ पर वॉल्यूम कांस्टेंट है वहाँ के लिए वर्क डन की वैल्यू अगर रखेंगे P delta V means VF minus VI. So P या delta V की वैल्यू जीरो है तो W equals to क्या हो जाएगा? जीरो. तो जनरली जस्ट टू रिमेंबर दिस, व्हेन एवर द वॉल्यूम कांस्टेंट देन वर्क विल बी जीरो. तो वर्क डन क्या होगा? जीरो होगा. और इसी प्रोसेस में अगर प्रेशर चेंज हो रहा हो इस तरीके की वजह, अगर ये प्रोसेस इस तरह से होती, ये प्रेशर कांस्टेंट है ए टू बी प्रोसेस में. अब यहाँ पर देखिए, अगर यहाँ वी नॉट वन है और यहाँ पर वी नॉट टू है, और प्रेशर के लिए देखें तो ए पर जो वैल्यू है वही वैल्यू पी बी पर भी है. सो इन दिस प्रोसेस डेल्टा वी इक्वल टू वी एफ माइनस वी आई मीन्स वी बी माइनस वी ए, हमेशा यही रखेंगे फाइनल माइनस इनिशियल, वी नॉट टू माइनस वी नॉट वन. तो वर्क विल डन पी इंटू डेल्टा वी. सो पी इंटू वी नॉट टू माइनस वी नॉट वन, इतना वर्क डन होगा. क्लियर? तो इसके अकॉर्डिंग देखिएगा, जैसे हम कोई क्वेश्चन लेते हैं, ये है प्रेशर वॉल्यूम कर्व है और न्यूटन पर मीटर स्क्वायर एंड दिस मीटर क्यूब. अकॉर्डिंग टू दिस, दिस इज अ साइक्लिक प्रोसेस ए बी सी एंड डी लाइक दिस 2, 4, 6, 10, 20, 30. ओके, सो डब्ल्यू ए बी वर्क डन इक्वल टू जीरो बिकॉज वॉल्यूम कॉन्स्टेंट. डब्ल्यू बी सी यहाँ पर होगा पी इंटू बी सी माइनस बी बी, यहाँ से यहाँ जा रहा है तो सी पर वॉल्यूम 6 है और बी पर टू है, और B टू C प्रोसेस के लिए प्रेशर 30 है. तो 30 इंटू 6 माइनस 2, 30 इंटू 4, 120, इतने जुड़ा है. W C टू D फिर जीरो हो जाएगा बिकॉज वॉल्यूम क्या है? कॉन्स्टेंट है. एंड W D टू A इक्वल टू P इंटू बी ए माइनस बी डी, फाइनल माइनस इनिशियल वॉल्यूम. सो D टू A प्रेशर के लिए, D टू A प्रोसेस के लिए प्रेशर है 10, वी ए की वैल्यू है 2 माइनस 6, तो माइनस 40 भुला जाए. ओके, अब अगर हम टोटल वर्क डन कैलकुलेट करें, W टोटल, सो इट विल बी इक्वल टू W A B, W B C, W C D, W D. सो 0 प्लस WBC आया था 120, 0 प्लस माइनस 40, तो ये आ जाएगा 80. ओके, अब इसको अगर हम इसके बाउंडेड एरिया से कैलकुलेट करें, बिकॉज एरिया बाउंडेड बाय PV कर्व इक्वल टू वर्क डन, ये भी वर्क ही होता है क्योंकि
एरिया हमेशा दोनों एक्सिस का प्रोडक्ट होता है, हमने डिस्कस कर चुके हैं। और जैसे पी इंटू वी का प्रोडक्ट करेंगे तो अभी हमने देखा वर्क डन पी इंटू डेल्टा वी ही हो रहा है। सो वर्क डन क्या होगा, तो एरिया ऑफ प्रोसेस ए बी सी डी ए इज इक्वल टू, देखिएगा ये आ जाएगी 4, 6 और 2 का गैप, और ये आ जाएगी 30 और 10 का गैप 20। सो एक तरीके से रेक्टेंगल की तरह वर्क करेगा, तो लेंथ इंटू ब्रेथ इस टाइप से ये एरिया आ जाएगा। सो 4 × 20 = 80 joule। सो देखिएगा एरिया जो होगा वो, और इंडिविजुअल प्रोसेस में से वर्क डन निकाल के उसका सम करेंगे, वो दोनों ही इक्वल होंगे। तो ऐसे प्रोसेस का यूज अब इस टाइप के प्रॉब्लम्स में किया जाता है, जैसे जहां पर प्रेशर और वॉल्यूम दोनों ही चेंज हो रहे हों, पी वी ए बी सी लाइक दिस। सो फाइंड डब्ल्यू बी सी, ये फाइंड करने के लिए देखिएगा इसका सबसे पहले हम निकाल देते हैं एरिया ऑफ ए बी सी ए इक्वल टू 1/2 बेस 3 और 9 का गैप आ जाएगा 6, और ये 5 और 15 का गैप आ जाएगा 10। ओके सो ये आ जाएगा 30। ओके पी वी कर्व का एरिया ये भी जूल में ही होगा, और डब्ल्यू ए टू बी इक्वल टू 0, वॉल्यूम कॉन्स्टेंट है, डब्ल्यू बी टू सी कैलकुलेट करना है, डब्ल्यू सी टू ए इक्वल टू पी इंटू वी ए माइनस बी सी। सो 5, वी ए है 3 और बी सी है 9। देखिएगा एक बार जब आएंगे तो ये, और सी पर यहाँ से यहाँ आ रहे हैं तो फाइनल वॉल्यूम, और ये इनिशियल वॉल्यूम। सो इट इज इक्वल टू 5 × −6 − 30। तो W टोटल हो जाएगा WAB प्लस WBC प्लस WCA, 0 प्लस WBC माइनस 30, इतना आ गया W टोटल। और आपको पता है ये दोनों ही वर्क डन इक्वल होते हैं, सो W टोटल इक्वल टू एरिया ऑफ PV का, इसका जो एरिया होगा उसके इक्वल होगा। सो दैट इज इक्वल टू डब्ल्यू बी सी माइनस 30 इक्वल टू 30, एरिया भी 30 है, तो डब्ल्यू बी टू सी प्रोसेस के लिए आ जाएगा 30 + 30 = 60। तो इन दिस वे वी विल सॉल्व वर्क डन इन दिस प्रोसेस व्हेनेवर प्रेशर एंड वॉल्यूम बोथ विल चेंजेस। ओके।